तो चलो इस व्लॉग को भी पिछले वाले व्लॉग के साथ कंटिन्यू रखते हैं। तो हमने केक काटना था तो हम उसकी तैयारी कर रहे थे। हम दरअसल 9:30 के टाइम पर घर में पहुंचे थे। फिर हमने थोड़ा खाना वाना खाया, होटल से मंगवाया था। घर में रोटी बनाई, सब्जी होटल से थी, और फिर हमने खाया। उसके बाद 12 बजे के बाद हमने केक काटा। 12 बजे के बाद नहीं काटा क्योंकि जब हम केक लाए तो बच्चे को पता चल गया था कि केक आ चुका है और वो जिद करने लग गया, तो इसलिए हमने पहले ही काट दिया 12 बजे से पहले। जल्दी खा लिया इसने। नीचे नीचे देख, अरे ना देखे जीजा या तुझे खिलाना ही नहीं पड़ेगा। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम बना रहे हैं पकौड़ी। अच्छा हाँ ना अभी गीला है, खाना चेक करेंगे पकौड़े हो गए। देख गरम दे तेज करते मैं तेज ही आ जाए फोन तेरे पकौड़े फोन के पकौड़े बन जाएंगे, उसकी फोन की पकौड़े बन जाएंगे गाइस। वाह दीदी। नहीं नहीं सरकारी क्या प्राइवेट में बहुत पैसा है, वही लग के देखा प्राइवेट ही लग जाएंगे हम जब एंकरिंग करेगी ना उसी टाइम दिखाऊंगी तुझे। एक महीने के 2 लाख रुपए क्या मेरी सैलरी एंकरिंग करने के। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। यो है खाओ भाई जल्दी खाओ, मीठी वाली चाय पीती, मीठी खाओ। अभी रुको सब्र करो, जरा सब्र करो, अभी चाय आ रही है हमारी मीठी वाली। डरा क्यों रहे हो आप कैमरे को? A few moments later. 1 hour later. अच्छा हाँ अच्छा एक ही साइड हाय ये कहती है बस पहले मत दिखाना बस
few moments later. बस हवा निकल गई। One hour later. क्या बोला तूने? हाँ ये कर लो पहले। A few moments later. उड़ने वाला है बस थोड़ी देर में ना, बस थोड़ी देर में हम उड़ने वाले गए। हम फोटो भी खींच सकते हैं ना ये प्लेन में बैठ के। 2000 years later. साइड नहीं कर पाए कि हमें खाना क्या है। वही तो, लेकिन गाइस और कुछ नहीं बना, ये जगह इतनी प्यारी है ना। हमें मेरा फोन दे दे मामा को तो बहुत ही गंदा। हम आज तक कभी प्लेन में नहीं बैठे। हाँ, प्लेन वाली फीलिंग और पीली आनी मैंने गाइस, बहुत मज़ा आया। हमें ऐसे पता नहीं कि घूर घूर के देख रहे हैं। स्पेशली मुझे तो ज़्यादा लगे मेरा आधा तो पजामा फट रहा है फटा मतलब, और मेरे डिज़ाइन है डिज़ाइन। अरे मेरे टांगड़े दिख रहे हैं इसलिए ज़्यादा देख रहे हैं। कैमरे साफ करो इससे करो इससे। गाइस ज़्यादा ये कपड़ा- इससे हम ज़्यादा अपना कैमरा कपड़ा हो साफ कर रहे हैं, इससे कपड़ा ज़्यादा हो गया। कपड़े ज़्यादा हो गए। जरा चुंगाना लगा दो। कुछ नहीं, गंजे गंजे पकड़ी लास्ट में और ऐसे करके घुमाते हैं इसे। गाइस कल मेरा अग्निवीर का पेपर है, मैं आज चाउमीन खा रही हूँ। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। कैसी है? ठीक ही है ना? मैं बड़ी लग रही हूँ। बच्चे लग रहे हो बच्चे। छोटी बच्ची हो क्या? है क्या मजा आता है जब ऐसे सुनता ले बिगाड़ी। है। इसने तो भिखारी बोला, अबे तो बच्चा बोला था। चलो खाना खा लेते उसके बाद बनाएंगे। लेकिन एक सेकंड, इसमें पानी आ रहा है। बताओ खाना कैसा रहा? मैंने बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छा। लैंग्वेज चेंज। सिर्फ केक ही नहीं था, सिर्फ
केक ही नहीं था, बाकी सब कुछ बहुत अच्छा था। अरे मेरे गाइस मुझे तो क्या? बहुत मजा आया, मैंने 2 सिरके वाले प्याज खाए। पेज गाइस ठंड है ना, बोला ठंड से निकाल। ना बोला ठंड से ना पेज ऐसे हो गए। क्या प्याज को मैं प्याज बोलती हूँ। सिरके वाले पेज खाए, अनियन खाए अनियन। एनियन। क्या बोला तूने? रोस्टर्स खड़े हो जाओ। हमारा ब्लॉग यहीं पर से एंड होता है गाइस। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।